हेलो दोस्तों, मस्का चस्का चैनल में आज हम बताएंगे अदरक के छिलके के बारे में। अदरक के छिलके दूर करते हैं शरीर की कई परेशानियां। जाने इस्तेमाल करने का तरीका और फायदे। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर करें। अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सर्दियों के सीजन में अदरक की चाय से दिन की शुरुआत होती है। कई लोग कई तरह के डिशेस में अदरक का इस्तेमाल करते हैं क्योंकि अदरक हेल्थ के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। लेकिन क्या आप अदरक के छिलकों के फायदे के बारे में जानते हैं? जी हाँ दोस्तों, अदरक ही नहीं, इसका छिलका भी कई गुणों से भरपूर होता है। इसलिए कई एक्सपर्ट्स अदरक को बिना छीले खाने की सलाह देते हैं। अदरक के छिलकों में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी ब्लोटिंग गुण होता है, जो आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को दुरुस्त करने में मदद करता है। यह कई औषधि गुणों से भरपूर होता है। आइए जानते हैं अदरक के छिलकों के फायदे और इस्तेमाल करने का सही तरीका। अदरक का छिलका खांसी से आराम दिलाने में काफी फायदेमंद होता है। अब आप सोच रहे होंगे कि अदरक का छिलकों का इस्तेमाल कैसे करें, तो आपको बता देती हूँ। अगर आप अदरक को छील कर डिशेस में डाले हैं तो इन छिलकों को फेंके नहीं, बल्कि एक जगह इकट्ठा करके सुखा लें। अब इस छिलकों से पाउडर बना लें। जब भी आप खांसी या फिर सर्दी जुकाम हो तो इसमें बराबर मात्रा में शहद मिलाकर इसे खा लें। इससे आपको काफी आराम मिलेगा। अदरक का छिलका फ्लू जैसी परेशानी से भी राहत पा सकते हैं। एक्सपर्ट्स के मुताबिक जब भी आपको फ्लू हो तो अदरक के छिलकों से तैयार पाउडर की चाय में मिलाकर पिए। इससे फ्लू में राहत पा सकते हैं। अदरक के छिलकों से तैयार चाय का सेवन करने से आपकी इम्यूनिटी मजबूत होती है। यह एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, जो इम्यूनिटी बूस्ट करने में असरदार हो सकती है। पेट से जुड़ी परेशानी होने पर भी आप अदरक न होने पर अदरक के छिलकों से तैयार पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए 1 कप पानी उबाल लें। अब इसमें आधा चम्मच अदरक के छिलकों का पाउडर डाल दें। जब पानी आधा रह जाए, यानी उबलने के बाद पानी आधा रह जाए, तो इसमें शहद मिलाकर पिए। इससे पेट संबंधी विकार से आराम मिलेगा और ये जोड़ों के दर्द में और सूजन को भी दूर करने में सहायक है। अगर आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।